नमस्कार। महाकवि रमधारी सिद्धिनकर जी के द्वारा लिखा हुआ खूबसूरत सा कविता रश्मि रथी की तृतीय सर्ग लेकर के आया हूँ, जो आप सभी को समर्पण करता हूँ। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में कनक सदिश तप कर वीरतब लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए, सच है विपत्ति आती है कायर को ही दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं, मुख से कभी न उफ कहते हैं संकट का चरण न गहते हैं, जो आप अवता सब सहते हैं उद्योग निरंतर नित रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को बड़ खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मन में, खम ठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पाँव खर, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानव के भीतर, मेहंदी में जैसी लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं बह पाता है, पीसा जाता जब इच्छुदंड झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का श्रृंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं, वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुल्य अस्कृता कौन हुआ, न धर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया, जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को ममूरते हैं पल पल तन को झंझोरते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगा कर ही जाते हैं हमें जगा कर ही, वाटिका और वन एक नहीं आराम और वन एक नहीं, वर्षा अखंड आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में पशुन तो खिलते हैं बागों में साल न मिलते हैं, कंकरियाँ जिनकी से सुधर छाया देता केवल अंबर, विपदाएं दूध पिलाती है लोरी आंधी सुनाती है, जो लाछा गृह में जलते हैं वही सोयमा निकलते हैं, बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे, तो स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकता चिंगारी है, बरसों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सहधूप धाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है देखे आगे क्या होता है, मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेशा लाए, दो न्याय अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदि बाधा हो, तो दे दो केवल 5 ग्राम रखो अपनी धरती तमाम, हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हंसी न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज को ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला जो था साध साधने चला, जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले जंजीर बढ़ाकर साध मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे, यह देख गगन मुझ में लय है यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलन झंकार सकल मुझ में लय है, संसार सकल अमृत तो फूलता है मुझसे, संहार झूलता है मुझसे, उद्याचल मेरा दीप्त भाल भूमंडल वृक्ष स्थल विजार, भुज परिधि बंध को घेरे हैं मैं नाग में रूपक मेरे हैं, दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर सब है मेरे मुख के अंदर, दिव्यघोत दृश्य अकांड रख मुझ में सारा ब्रह्मांड रख, चर अचर जग अक्षर नस्व मनुष्य जाति अमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सवित सरसिंधु मंद्र, सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोटि जलपति धनेश, सतकोटि विद्यु सतकोटि काल, सतकोटि दंडधर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साधिने हाँ हाँ दुर्योधन बांधिने, भूलोक अतल पाताल देख गत और अनागत गाल देख, यह देख जगत का आदि सृजन यह देख महाभारत का रन, मितकों से पटी हुई भू है पहचान इसमें कहाँ तू है, अंबर में कुंतल जाल देख पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं, जिभा से कटती ज्वाल सघन सांसों में पाता जन्म पवन, प्रजाति मेरी दृष्टि जिधर हंसने लगती सृष्टि उधर, मैं जब भी मूंदता हूँ लोचन छा जाता चारों ओर मगन, बांधने मुझे तू आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है, यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तू बांध अनंत गगन, शून्य को साध न सकता है वह मुझे बांध कब सकता है, हित वचन नहीं तूने माना मैत्री का मूल न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, याचना नहीं अब गन होगा जीवन जय या कि मगन होगा, टकराएंगे न छत्र निकर बरसेगा भू पर वही प्रखर, फणशेष नाग का डोलेगा विकराल काल मुँह खोलेगा, दुर्योधन रन ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा, भाई पर भाई टूटेंगे विषमान बूंद से छूटेंगे, बायस सिंगार सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे,
आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का परिदायी होगा। थी सभा सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े। केवल 2 नर न अघाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे। कर जोग खड़े पर मुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, कब केवन गर्जन घोर चले। सामने कर सुकुचाया सा, अमिला चकित भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रन केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो, अकाम क्या वस्तु भरी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मति मूंढ की मारी है। दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रन को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, वन में जब काल प्रकट होगा। बाहर सोनित की तप्तधार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्सन विवसन बिलाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूँ, शांति को छिपा किस ओट धरूँ। सब राह बंद में वे जाने, हाँ एक बात यदि तूने माने। तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय की विश्वास से। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह रन से क्यों मुख मोरेगा। क्या घटनीय घटना कवाल, तू प्रथा कुंची की प्रथम लाल। बंसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सब चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पर कर, पा प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे हैं, जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तन्य जश, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरे अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पाँव पखारेंगे। पदत्राम भीम पहनाएगा, धर्मा छिप चवर डुलाएगा। पढ़े पर पात पर हर होगा, सहदेव नकुल अनुचर होगा। भोजन उतरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आह क्या दृश्य सुभग होगा, अनंत चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फुल में समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुर्रा स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई कहीं नहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुर्राज समर्पण करता हूँ, सम्राट समर्पण करता हूँ। यस मुकुट मान सिंहासन, एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजन रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके। सुन सुनकर कर्ण धीर हुआ, क्षण एक तनी गंभीर हुआ। फिर कहा यह बड़ी माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिन मनी से सुनकर यही कथा मैं भोग चुका हूँ, गलानी बथा। मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन मन यह सोचा करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु निकाल। धराओं में धराती है, अथवा जीवन को दफनाती है। सेवती मास दस्तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का उधर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नहीं नारी कुलपानी थी, सर्पणी परम बिकवाली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुख से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पैर न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्वी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाते गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कर क्षुद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अरल में जलता था। सब देख रही थी दुष्प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध न ले सकी, छाया आंचल की दे न सकी। 5 तन फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत को धन्य धान गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन को घबराने पर नारियां सदैव हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य पवित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय।
यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय जब यह समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके आंचल के तले छिपा करके चुंबन से कौन मुझे भरकर तावना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसकी स्नेह पर बड़ा हुआ। किसने मुझे सम्मान दिया, निपटा दिन महिमा मान किया। अपना विकास अप्रबुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असली जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भीन माता से है, बढ़कर सहोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जग के ला करके। कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजीवन दिया उसने। है विनय कर्ण का रोम रोम, जानते हैं सत्य सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुर पर से भी मुख मोरूंगा, केशव मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। सच है मेरे है आंसू से, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। वह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य स्वेश उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रबल छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा। कायर कृतज्ञ घन कहलाऊंगा। कुंती का मैं भी एक तन, जिस पर होगा इस पर प्रत्यय संसार उसे धिदकावेगा। मन में वही विचारेगा, फिर गया तुरंत जब राज मिला। यह कर्ण बड़ा पापी निकला, मैं ही न सहूंगा विषडंक। अर्जुन पर होगा कलंक, सब लोग कहेंगे डर कर ही। अर्जुन ने अद्भुत नीति कही, चल चाल कर्ण को फोड़ लिया। संबंध अनोखा जोड़ लिया, कोई भी कहीं न चूकेगा। सारा जग मुझ पर थूकेगा, तप त्यागशील जप योगदान होंगे मेरे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे हैं आव्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन भई हुए लज्जित होते, हम क्यों रण में सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते बन को। लेकिन नौका तक छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सुजता न कुल किनारा है। ले लीन भले यह धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार। मुझे धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत का सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलो कुछ तन करके। इस झूठ मुठ में बस क्या है, केशव यह स्वेश क्या है। सिर पर कुलता काटी का, भीतर जीवन का रस फीका। अपना नाम जो ले सके, परिचय न तेज से दे सके। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता, न छत पुरखों को धर। अपना बल तेज जगाता है, समान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कभी विधित यत्न अपनाते हैं। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंचकित भरमाता है, खुद मुझे ढूंढने आता है। लेकिन मैं लौट चलूँगा क्या, अपने पगन से बिचलूँगा क्या। रण में कुलपति का विजय वरण, या पार्थात कर्ण का मगन। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तंवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तब की छाह गही मैंने, उस पर न बार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की है तो क्या बिसात, आ जाए अगर वैकुंठ हाथ। उसको बीनो छावर कर दूं, कुलपति की चरणों में धर दूं। शिवलिय स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले बज दुर्योधन पर, ले लूँ बढ़ के अपने ऊपर। कटवा दूँ उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कोई राजताज। लड़ना भय मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल वीन मात्र चुकाना है। कोई राज चाहता मैं कब हूँ, सम्राट चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, सम्राज भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अनगिनत समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सविता निर्मल। कर्तव्य से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज क्या है कि सब, पाता क्या न प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत अल्पहास, कुछ चकचिए कुछ पल विलास। पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भाव न ढोते हैं।
पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं वतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों में कणभर शिखर होते कबूतरों को ही घर, महलों में गरुड़ न सोता है, कंचन पर कभी न होता है। रहता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन मानव होता निज तप छीन। सत्ता क्रीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण, न भिवे हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, न भले बने सुमधर कोमल, पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अंधर में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझा बातों में, पीते सो सारी प्रांतों में, सारा आकाशयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वही फनिबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गुरु कृष्ण मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, हिसाब काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय छाता है, रह रह कर भुजा फरकती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देव नहीं कीजे केशव, अब सेव नहीं कीजे केशव, धनु की डोर तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। टांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाँ एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन, मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रहिए। वे इसे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे, सम्राज न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से कभी न छुट पाएंगे। अच्छा अब चलता परिणाम आव्य, हो सिद्ध समर का शीघ्र काव्य, रण में ही अब दर्शन होंगे, सर से चार स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में बिहवे, भूतल में दिव्य प्रकाश भवे। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया, बोले कि वीर सतबार धन, तुझसा न मित्र कोई अनन्य, तू कुलपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण महान, नरता का है भूषण महान।